चलो चलो। बैठ लो। हाँ भाइयों, आज कहाँ जा रहे हो? क्यों ना भैया, कल 14,000 तुम आज देखी। 14,000 के टायर फट गए 2 और आज MRF का टायर बदलवाने जा रहे हैं। देखते हैं बदलते हैं कि नहीं बदलते। तब लेके आए थे, कोविड-19 चल रहा था तो 2 टायर लेकर आए थे और बिल भी दिया नहीं है। उसका बिल भी नहीं आया। बिल भी नहीं आया है और उससे कहेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, देखते हैं क्या होता है। टायर बदलेगा कि नहीं बदलेगा। यार बदलेगा तो जरूर बदलेगा ना है, पहले बचे हो। बचेंगे। अब आए हैं जंगले वेल्डिंग वाली दुकान पर। देखते हैं हमारे जंगले बन गए हैं कि नहीं बन गए हैं। उसमें कुत्ते घुस जाते हैं जंगले से होकर हमारे गैरेज में कुत्ते घुस जाते हैं। देखते हैं भाइयों। आ गए हो? बोलो कितना यार, एक काम करो, जो जाली भाई बना रहे हो ना वो भाई, एक और जो ऊपर गेट के ऊपर की जाली बताई थी। MRF की एजेंसी पे आए हैं, टायर वाली एजेंसी पर। अब देखो ये बदलवाने के लिए दिए हैं, ये खुल रहे हैं टायर। अगर आप ऐसा पूछ नहीं रहे ये सब क्या हो रहा है, ये तो पूछिए, हम बताएंगे क्या कर रहे हैं। बताओ, तुम बताओ क्या कर रहे हो, क्या हो रहा है भैया? पंखा तो चला लो कि गर्मियों में मारोगे। हमें ऐसे कहाँ पंखा चलाएंगे। बताओ भैया, इस मशीन का क्या नाम है? इसका नाम हाँ। टायर खोलने वाली नाम है। टायर उतारने वाली मशीन है, टायर उतारने वाली, इससे टायर उतारा जाता है और चढ़ाते भी है, चढ़ाया भी जाता है इसी मशीन से। लेकिन करता है वैसे ही चढ़ाया जाता है। देखो अभी इस तरह से लगा के ये सरफ क्यों लगाया जा रहा है इसमें? शैम्पू लगाया है हमने, ये क्लिनिक प्लस शैम्पू डाला है, इससे उतर रहा है ये। अच्छा, तो निकालेंगे, निकाले तो टायर ही नहीं उतरेगा, तो कैसे निकलता है कि बीच में फट गया था ना, तो फिर इमरजेंसी के लिए करवाना पड़ता। सही करवा दिया। निकालेंगे तभी टायर निकलेगा, नीचे नहीं। हाँ निकालेंगे तो टायर पता ही रहेगा। कागज लगाए, ये ट्यूब खराब हो गया भैया, फट गया है ये ट्यूब। पता नहीं, देखना ये ट्यूब तो पैसे 14 का ट्यूब से फंसाया इसमें। मिला नहीं, बीच रोड पे हाईवे में फंस गए थे, मिला ही नहीं, फिर ये वाला पड़ा। छोटे साइज का ट्यूब ही तो है, बड़ा साइज फंसवाना। ये 65 है, ये मतलब ये 195 है टायर है। नहीं, हमेशा बड़े अब इस गाड़ी में ले जाएंगे।
टायर वहीं है। एलो व्हील तो जाई में रख दो, रखो। जानू पंचर है वो, जम पता नहीं कहाँ है, जगह चेक होगा। और टायर वहीं रख, टायर देंगे वहीं रखे थे, वहीं रखे थे। टायर अंदर वहीं जमा होंगे टायर तो। चल। अरे भैया बेकार है ना, तो टायर उतरा ही पैसा, चार चढ़ाई पैसा, हैंड टू हैंड होता वापस सो हैंड टू हैंड में वो 7 देना बेकार है। रागटा का ब्रेस्टोन की परवांगे, ब्रिजस्टोन को पेटा में है ना। अरे बामे कहूँ कटना लगा तो यार वह टायर में जो हाल बच्चे दीदे चलो जाते हो। ये 3 टायर परवा चुके, तीनों बेकार है। गाड़ी अब ज्वाला टाकीज के बराबर में जाना पड़ा, बहु एक हमारा नहीं तो है यही बता जानो। वीडियो में आपने एंजॉय किया होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।